गोल्डन रंग की मोटी बिल्ली, जिसका नाम मुनमुन था, एक दिन मार्केट जाने के लिए तैयार हुई। उसने एक छोटी टोकरी उठाई और अपनी काली साइकिल पर बैठकर बाजार की ओर निकल पड़ी। मार्केट में पहुंचकर मुनमुन ने ताज़ी सब्जियां खरीदी, गाजर, टमाटर, शिमला मिर्च और आलू। वह उन्हें एक थैली में रखती गई और फिर अपनी साइकिल पर बैठकर घर की ओर चल दी। घर पहुंचते ही उसने किचन में एप्रन पहना और सब्जियां काटने लगी। बड़े ही हुनरमंद अंदाज में उसने सब्जियां काटी और फिर चूल्हे पर रखकर खाना पकाने लगी। खुशबू पूरे घर में फैल गई। जब खाना तैयार हुआ तो मुनमुन ने एक प्लेट में परोसा और आराम से कुर्सी पर बैठकर खाने का आनंद लेने लगी।